झूठ ही बोलना है तब तुम भगवान बनोगे। बुद्ध महावीर थोड़ी बनना है, कृष्ण बनना है। अश्वत्थामा मारा गया। तुम किस देश में रह रहे हो पार्थ? भारत में। तो तुम्हें यहां के कल्चर को फॉलो करना पड़ेगा। जब भीष्म पितामह अपना अस्त्र रख देगा तभी मारना है उसको। बाकी तो हिम्मत की बात करनी, साहस की बात करनी है कि घुस के मारेंगे दौड़ाकर। फिर जब वो अपना वेपन रख देगा तब तुम्हें उसको मारना है।